الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. آج تحریک ختم نبوت کے ساتھ میرا تعلق کب ہوا، کن کن مراحل سے گزرا اور آج کس پوزیشن میں ہے، اس کا تھوڑا خلاصہ اس کا. تحریک ختم نبوت میں میری بچپن کی یادوں میں سے یہ ہے، سن 1953 کی تحریک ختم نبوت میں میں اس وقت 5 سال کا تھا. والد محترم حضرت مولانا محمد سرفراز خان صفدر رحمہ اللہ تعالی تحریک میں گرفتار ہوئے تھے. تقریباً 9-9.5 ماہ ملتان جیل میں رہے تھے، تو مجھے ان کی گرفتاری کا منظر بھی یاد ہے اور رہائی کا منظر بھی یاد ہے. میری نگاہوں کے سامنے یوں بھی آئے، یہ گکھڑ میں بٹ دری فیکٹری جی روڈ پر ہے، یہ اس کے چوبارہ ہوتا تھا، اب تو نئی بلڈنگ ہے، پرانی بلڈنگ میں وہ ہماری رہائش تھی. بردری فیکٹری کے اوپر میری ولادت بھی وہیں کی ہے، میری جنم بھومی وہی ہے. بردری فیکٹری کے اوپر ایک چوبارہ ہوتا تھا، وہاں ہماری رہائش تھی. والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے تحریک کے فیصلے کے مطابق خود گرفتاری دینے کا فیصلہ کیا، تو مجھے وہ دن یاد ہے کہ اس دن صبح ہمارے گھر میں حلوہ پکا تھا، وہ حلوہ یاد ہے مجھے. ایک طالب علم ہوتے تھے والد صاحب کے شاگرد عزیز الرحمان، وہ والد صاحب کے ساتھ گئے اور کچھ لوگ اور، بستر اٹھایا ہوا تھا انہوں نے اور سیڑھیوں کے اترنے کا منظر میری نگاہوں کے سامنے ہے. گرفتاری پیش کی تھی اور انہیں پھر ملتان جیل میں بھیج دیا گیا تھا جہاں تقریباً 9-9.5 ماہ رہے تھے. اس دوران ہم نے رہائش بھی تبدیل کی تھی، چٹی روڈ سے اس مکان سے ہم اندر ایک مکان کرائے پہ لیا تھا، وہ وہاں چلے گئے تھے. جب 10 ماہ کے بعد واپس آئے ہیں تو وہ منظر بھی میری نگاہوں میں ہے کہ ہمارے ایک دوست ہوتے تھے یعقوب صاحب، ان کو ہم ماموں یعقوب کہا کرتے تھے، تعلقات ماموں یعقوب کہا کرتے تھے. تو وہ نے آ کے بتایا کہ مولوی صاحب آ گئے، تو والد صاحب کو میں جا کے سڑک پہ ملا اور ان کے ساتھ آیا. اس دوران ایک منظر اور یاد ہے مجھے کہ ہم چھوٹے چھوٹے بچے گلیوں میں گھما کرتے تھے، نعرے لگایا کرتے تھے. وہ نعرے یہاں بتانے والے نہیں ہیں، مرزا فلانا مرزا فلانا یہ مجھے یاد ہے. میری پہلی انٹری ہے تحریک ختم نبوت میں کہ اس میں ہم چھوٹے چھوٹے بچے، بلکہ مجھے یاد ہے کہ شاید کرتا ہی ہوتا تھا ہمارا اس زمانے میں، یہ بچوں کی شلوار پجاموں کا رواج نہیں ہوتا تھا، کرتا ہی پہنا ہوتا تھا، گھومتے پھرتے تھے اور نعرے لگایا کرتے تھے، نعرے بتانے کے نہیں. یہ میری انٹری ہے تحریک ختم نبوت میں. الحمدللہ 5 سال کی عمر میں میں داخل ہوں، اس دائرے میں داخل ہوں. اس کے بعد گکھڑ میں ہمارے استاد محترم قاری محمد انور صاحب، جن کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں، ان کا ذوق یہ تھا کہ وہ ان اپنے استاد محترم حضرت مولانا قاری سید محمد حسن شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ بہت بڑے قاری بھی تھے، بہت بڑے خطیب بھی تھے، اکثر جلسہ کرایا کرتے تھے استاد محترم کو بلا کر. سال میں 1-2 دفعہ قاری حسن شاہ صاحب تشریف لاتے تھے اور ان کی تقریر ہوا کرتی تھی، کبھی مسجد میں کبھی مسجد سے باہر. ایک جلسہ رکھا، قاری سید محمد حسن شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تقریر تھی، تو ہمارے استاد کا، استاد محترم کا ذوق یہ تھا کہ مجھے بھی کچھ لفظ یاد کرا کے نا، کہا کرتے تھے مولوی تقریر کر، وہ مجھے مولوی کہا مولوی تقریر کر،
पहले कुछ रटाते थे और फिर मुझे खड़ा कर। मैं जो तकरीर थोड़ी बहुत कर लेता रहा, इसके पीछे कारी साहब हैं। इब्तदाई तैयारी मुझे कई दफ़ा ऐसा हुआ, कोई बात रही तकरीर गर्म भी, तो वो मैंने तकरीर की और बाइक पे खड़ा हुआ, मजमा था, खुले पब्लिक जलसा था रोड पर, तो मैंने वही जो नारे थे ना वो तकरीर में शुरू कर दी जो बताने के नहीं है। मिर्जा ऐसा, मिर्जा ऐसा, मिर्जा ऐसा। वाले साहब पीछे बैठे हुए थे, वो उठे, मुझे यहाँ से पकड़ा, मुझे यार यहाँ से पकड़ा, पीछे हटाया, माइक पर खड़े होकर कहा कि बच्चा है, बच्चा है, ऐसी बातें कर गया है, मैं इस पर माजरत खा हूँ, ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। और मुझे घर आकर डांटा, बेटा ऐसी बातें नहीं करते, अदब से करते हैं, अखलाक से करते हैं। ये क्या तुमने गाली देनी शुरू कर दी थी वहाँ? ये मेरा दूसरा मरहला है ख़त्म नबूवत की तहरीक। मुझे यूँ पकड़ा, पीछे बिठाया, माइक पे आए, वहाँ लोगों के सामने माजरत की, बच्चा है, ऐसी बातें कर गया। घर आकर मुझे डांटा, ये क्या तुमने शुरू कर दिया, बात करते हैं, गालियाँ नहीं दिया करते। उसके बाद हिफ्ज मुकम्मल हुआ, मैं 1962 में नुसरत उलूम में आया। मेरा उस वो साल, उस जमाने में ये सानिया राबिया नहीं होता था, हिदायतुल्लाह का साल था मेरा, वो हिदायतुल्लाह का साल है, काफिये का साल है, जामी का साल है, शराकायत का साल है, जलालैन का साल, वो ये होता था, मेरा हिदायतुल्लाह का साल था। उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना अब्दुल क़य्यूम साहब हज़ारी रहमतुल्लाह अलैह बहुत जलाली बुजुर्ग थे, बहुत गज़ब के मुदर्रिस थे, बड़े मुशफिक उस्ताद थे, बड़े जलाली बुजुर्ग थे। उनका मेरे ज़्यादा स्पाक उनके पास थे, बड़ी शफकत भी फरमाते थे, सख्ती भी फरमाते थे, दोनों काम करते थे। वो तहक मजलिस सहरार गुजरांवाला के सदर रहे हैं और फिर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के अमीर भी थे। तो चूँकि उनके साथ ओनस ज़्यादा था तो वो आहिस्ता आहिस्ता उसमें मेरा भी हिस्सा होना शुरू हो गया। फातह कादियाँ हज़रत मौलाना मोहम्मद हयात साहब क़द्दस अल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ मेरे ख़त्म नबूवत के वाले से पहले बाज़ाब्ता उस्ताद हैं। वो बहुत सादा बुजुर्ग थे, बहुत सादा बुजुर्ग थे। आप उनको देखकर ये तसव्वुर नहीं कर सकते कि कोई बड़े आलिम है, बल्कि आलिम भी हैं। दाढ़ी तो कुदरती नहीं थी, दाढ़ी थी ही नहीं, बल्कि इस पर एक लतीफ़ा सुनाऊंगा। मौलाना मोहम्मद खान साहब हमारे गखड़ में, उनकी शादी हुई चकवाल के थे, ख़त्म नबूवत के मुबल्लिग थे उस ज़माने में। उन्होंने मुझे को बचाया कि उस्ताद जी आए हुए हैं, नाम तो मैंने सुन रखा था, फातह कादिया मौलाना मोहम्मद हयात साहब रहमतुल्लाह अलैह। तो कहते मैं कहा मैं सुबह आऊँगा इंशाल्लाह, बीमार दिन सुबह छुट्टी होती थी, तो मैं सुबह सुबह तकरीबन नमाज से एक घंटे बाद वहाँ गया, दफ्तर में ऊपर चढ़ा तो मैंने देखा कि एक आदमी लेटा हुआ है, मूड याफ से बाहर, सर्दी का मौसम था, तो आदमी चेहरा था जैसे कोई बूढ़ी माई हो, बुढ़िया माई है कोई। मैं सीढ़ियों से देखकर नीचे उतर आया, मैंने कहा उनकी वालदा आई होगी या बुजुर्ग खातून आई होगी, तो मैं जाके बाजार में खड़ा हो गया कि मौलवी साहब आएंगे तो फिर ऊपर जाऊंगा, बूढ़ी अम्मा है, पता नहीं कौन है। मौलवी साहब नाश्ता लेने गए हुए थे, नीचे बाजार में खड़े होकर देखा, वो वालिद साहब की वजह से अक्सर लोग मुझे उस्ताद जी कहते, उस्ताद जी कितने खड़ोते हो? मैं कहा मैं ऊपर नहीं गया, मैं कहा गया था, फिर मैंने कहा मायूस होती पई है मैं वापस आ गया। हंस पे कहा माई नहीं है मौलाना मोहम्मद हयात साहब, मेरे को मायूस होती पई, मैं देख के वापस आ गया। उन्होंने कहा नहीं माई नहीं उस्ताद सुते, ऊपर गए उस्ताद जागे, उन्होंने मेरा तारफ करवाया, तो हज़रत मौलाना हयात साहब रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने यहाँ 15 दिन का कोर्स करवाया
आमतौर पे दो तीन मसले पढ़ाया करते थे, अब भी मुनाज़रीन पढ़ाते हैं, ख़त्मे नबूवत पर कादियानियों के दलायल, हमारे दलायल, सवाल जवाब, ये होता था। हयात ईसा बहुत बड़ा इल्मी मसला है, उस पर होता था। सिदको किस्बे मिर्ज़ा मुनाज़रे के उसूल बताया करते थे, यूं बात करनी है, ऐसे बात करनी है, ये हवाला देना है। ये कुछ 15 दिन का जो हज़रत मौलाना मोहम्मद हयात साहब रहमतुल्लाह अलैह शहर के मुख्तलिफ मदारस के तलबा उलमा उस पर शरीक होते थे, मैं उस क्लास का बाकायदा तालिबे इल्म था। ये गालिबन सन 63 की या 64 की बात, मैंने वो सबकन उनसे पढ़ा। उस्ताद मोहतरम थे, बुजुर्ग थे, सादा सा लिबास होता था, दूर से आप पहली दफ़ा देखा यूँ लगता था जैसे कोई किसान हल चला के हल छोड़ कर आया, बिल्कुल सादा सा लिबास, सादा सा। कोई आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता कि ये बड़े आदमी, उनकी सादगी, जो सादे मोहतरम है मेरे, उनकी सादगी की दो तीन बातें मैं अर्ज़ करता। और वाकईतन ये चंद लोग थे जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ सीखा। अल्लाह पाक उनके दर्जात जन्नत पे बुलंद से बुलंद तर फरमाए। पहली बात तो ये कि मैं उनको देख के माई समझा कि भाई बेटी है नीचे आ। उनका शौक भी ये था, वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह भी हमें तलकीन किया करते थे और मौलाना हयात साहब भी। बाद लोग उनसे गुस्से होते थे कि मौलाना हयात साहब क्या हुआ, मिर्ज़ा साहब कहते हैं, मिर्ज़ा साहब फरमाते, ये क्या कहते हैं। लेकिन वो कहते थे नहीं भाई, नाम जिसका भी लो अखलाक से लो। इसी क्लास के दौरान मौलाना हयात साहब ने दलाइल पढ़ाए और मुझे कहा वो उठ के बयान करो क्या पढ़ा है। मैं खड़ा हुआ, मैं तो पुराना आदि था मैंने कहा मिर्ज़ा भागता है, मिर्ज़ा भागता है, ये टोक दिया ना बीबा, पंजाबी समझते हैं ना, ना बीबा ना ऐदा नहीं कहते, वो भी एक कौम का लीडर है, ना बीबा ना ऐदा नहीं कहते, वो भी एक कौम का लीडर है, कहो मिर्ज़ा साहब जो कहते हैं, मुझे इख्तलाफ। ये दूसरा सबक था, ये दो सबक ऐसे देर में बैठे हुए हैं कि हम इंशाल्लाह मरते दम तक रहे हैं कि ये इस तरह नहीं कहते बेटा, ऐदा नहीं कहते पुत, ऐदा नहीं कहते, ऐदा नहीं कहते, कहते यूँ कहो मिर्ज़ा साहब यूँ कहते हैं तो मैं मुझे इख्तलाफ। ये कहो ये वो कोर्स जो है, ये मेरी दूसरी इंट्री थी, 15 दिन का कोर्स मैंने हज़रत मौलाना हयात साहब रहमतुल्लाह अलैह उस्तादुल कुल थे, मेरे भी उस्ताद थे और उनके सादगी की बात। हज़रत मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी रहमतुल्लाह अलैह, अब चूँकि बात चल पड़ी है तो बेतकल्लुफ़ी से, हतमे नबूवत को मुनज़्ज़म करने में हज़रत मौलाना अली जलंधरी रहमतुल्लाह अलैह की हिम्मत, बसीरत और जिद्दोजहद थी। एक इदारा बना गए, अल्लाह पाक उनको, वो मुबल्लिगीन के ज़िम्मे लगाया करते थे, वो चूँकि मुआसर थे मौलाना मुहयात साहब, बल्कि मौलाना ये मुआसर थे, साथी थे, तो ये मुबल्लिगीन से जहाँ एक तनख्वाह भी देते थे, खर्चा भी देते थे, लेकिन रसीद बुक भी देते थे कि चंदा भी ला लाना है मुबल्लिगीन के ज़िम्मे। अब भी मुबल्लिगीन के ज़िम्मे चंदा भी होता है। एक दिन बैठे बैठे बेतकल्लुफ़ी से मौलाना हयात साहब फरमाने लगे, वो देखो मैं मदनी का कारा वो मैंने रसीद बुक देती सो, मैं उनकी भी मैं की करा कि को मंगा उनका पंजाबी ठेठ पे, वेख मैं मदनी का कारा मैंने भी रसीद बुक पढ़ाती सो, कोई चंदा लिए चंदा भी ले आना, मुझे भी रसीद बुक पकड़ा दिया कि चंदा भी इकट्ठा करके लाना, मैं किससे मांगू, मेरा तो मिजाज नहीं है। बाद बुज़ुर्गों का मिजाज होता है, नहीं नहीं हजबाल साहब का, रसूल साहब का भी यही मिजाज था, किसी से कहना चंदे के लिए तौबा तौबा। वाले साहब कहा करते मुझे किसी से कहना पड़ जाए कि फलां ज़रूरत है मस्जिद की या फलां की, तो मुझे खुतबा भूल जाता है, ये कहा करते थे, नहीं मिजाज ही नहीं था। तो मैंने मौलाना से कहा कि रसीद बुक मुझे दे, क्योंकि करेगा मैं जो
मैंने उस जमाने में 63-64-65 की बात है, गखड़ में अपने कुछ दोस्तों से कह कहलवा के पता नहीं 16-17 रुपए जमा किए। उस जमाने में 16-17 रुपए खासी रकम होती थी। उस वक्त दूध रुपए का 2 किलो होता था, आप इसे ना कर 16-17 रुपए जमा किए, पता नहीं 17 रुपए थे 16 रुपए थे। मैंने 2-3 दिन के बाद ला के दिए, वो अल्लाह तेरा पला करे हुए, अल्लाह तेरा पला करे हुए। तो मैं भी उनके अपने बेतकल्फी की दुआ, मैं भी उनका मजे मुँह से मार गया, ऐ फाड़ चल रहा मैं भी ले आया हुआ ये बेतकल्फी सादगी। लेकिन इलम का पहाड़ था, कादियानियों के खिलाफ सबसे बड़े मुनाजिर वो थे, सब उन माना चलो चिनोटी वगैरह सब उनके शागिर्द हैं, सब उनके शागिर्द उस्तादुल मुनाजरीन थे। बात धीमी धीमी करते थे और ऐसे जकड़ते थे कि आदमी फड़फड़ा के रह जाता था, करें क्या, सख्त बात नहीं करते थे, गर्म बात नहीं करते थे, धीमी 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 कहते थे। मौलाना मास्टर ताजुद्दीन अंसारी रहमतुल्लाह अलैह एक जुमला फरमाया करते थे कि कहते हैं कि रेत की दीवार तामीर नहीं हो सकती लेकिन मौली मुमारा याद कर देता है ये पत्नी किस तरह कर देता ये गुफ्तगू का उसूल था, ठंडी ठंडी मीठी मीठी ना विवजी ऐसा नहीं ऐसा, ये बात यूं नहीं यूं है ऐसे, और मुखालिफ मुनाजर को ऐसे जकड़ते थे कि समझ नदी जाऊं की तरह मैं एक दिन गखर तशील आए, यानी उनकी सादगी की बात देखें, हमारा तो दौरी गुजर, हम दौरी नया घर तशीफ लाए तो घर में खाना वाना शाम का पकाया, मैं खाना लेकर आया, सच्ची बात आज भी मैं याद करता हूँ मुझे रोना आ जाता है। 2 सालन थे, गोश्त था, एक पत्नी सब्जी वब्जी थी, मुझे मैंने दस्तरखान पे खाना रखा, ओ मौली साहब 2 सालन मौलवी दे कर 2 सालन इन्नी फजूल खर्ची, एक चकल है बोले मैं चक दो, दस्तरखान पे 2 सालन उनके नज़दीक फजूल खर्ची ऐसे बिल्कुल, मौलवी इन्नी फजूल खर्ची 2 सालन मौलवी दे कर एक चकला नहीं तो मैं चक दूँ। मैंने जल्दी से दाल उठा ली, मैंने कहा गोश्त उठा के ना रख दे कहीं बाबा ये वो लोग थे, उनकी कमाई हम खा रहे हैं, सच्ची बात है हम उनकी कमाई खा रहे हैं, मेहनत उनकी है, कुर्बानियाँ उनकी हैं, हम तो 1 साल तो दस्तरखान छोड़ के भाग जाते यार है कि दावत की थी मेरी लेकिन मैं उनकी सादगी और उनके फिर सादगी के असरात, मैं सच्ची बात है ईमानदारी की बात है, ये चंद बुजुर्ग थे जिनकी कुर्बानियाँ और जिनकी मेहनत थी, फल आज हम इज्जत हम पा रहे हैं, उनकी कुर्बानियाँ उनकी कमाई हम खा रहे हैं, उनके नाम पर हम इज्जत पा रहे हैं, ये सब उनकी बरकत है। ये मेरी दूसरी एंट्री थी ख़त्म नबूवत तहरीक में। आगा शोरख कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह तहरीक ख़त्म नबूवत के बहुत बड़े लीडर थे, आरा लीडर थे, बड़ा दबंग आदमी था। उस ज़माने में ये दौर वो था, हमने वो दौर देखा है और भुगता है कि जलसे में तकरीर में कादियानियों का नाम ले के तरदीद करना जुर्म समझा जाता था, मुकदमात हो जाते थे, गिरफ्तारी हो जाती थी। मैंने खुद कई मुकदमे भुगते कादियानियों का नाम क्यों लिया, नाम लेके उनके खिलाफ बात क्यों किया, इस पर बकर मैंने दो या तीन मुकदमे मैंने भुगते। और गुजरावाला से पीपल्स पार्टी के एमएलए होते थे मियां मंजूर हसन रहमतुल्लाह अलैह, वो मेरे वकील होते थे, उन्होंने उस शख्स का कमाल है कि ख़त्म नबूवत का हर केस खुद लड़ते थे और बिलाफीस लड़ते थे, और थे पीपल्स पार्टी के एमएलए थे, अपने अपने लौकी बात है। खैर
एक अरशद वीर होते थे हमारे दोस्त, वो भी वकील थे, और ये रफीक तारड़ साहब गुजरांवाला बार में रहे हैं, और ये ख़त्म नबूवत का के हवाले से कोई केस भी हो, रफीक तारड़ साहब, अरशद मीर, मियाँ मंजूर, ये हर वक्त हाजिर होते थे, बिला फीस लड़ते थे, खर्चा भी जेब से करते, ख़त्म नबूवत का केस है। खैर, आगा शोरश काशफ उस जमाने में सऊदी अरब में कादियानियों के दाखिले पर पाबंदी नहीं थी, हज के लिए आते जाते थे। एक खबर आई जिसने पूरे मुसलमानों को हिला के रख दिया कि ये खाना का काबा को गुसल देते हैं ना हज से पहले, कुछ दिन पहले, तो जफरुल्ला खान कादियानी उस जमाने में आलमी अदालत के जज होते थे, खबर आई कि खाना काबा के गुसल में जफरुल्ला खान शरीक। सच्ची बात, हमें तो आग लग गई। जफरुल्ला खान खाना काबा के गुसल में उस एजाज़ के साथ, प्रोटोकॉल के साथ खबरें आईं, फोटो आईं कि खाना काबा को गुसल देने में उन्होंने शरीक किया जफरुल्ला खान को, तो आग लग गई यार, ये क्या हुआ। गैर मुल्क में तकरीरें शकरीरें जो भी थी, एक मुकदमा मैंने इस पर भी भुगता। तालिबे के दौर में भी शोर वोर मचाया कर, ठीक ठाक मचाया करता था मैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता मुहिम चली दुनिया में, तो सऊदी अरब ने कादियानियों के दाखिले पर, हज के लिए कादियानियों के आने पर पाबंदी। इस वक्त भी पोजीशन ये कि कोई कादियानी अगर पता चल जाए तो वो अगर गया भी हो तो निकाल लेते हैं, कादियानियों के हज में दाखिले पर पाबंदी लगती। इस पर आगा शोरश कश्मीरी का पर्चा था चटान, उसमें एक शजरा लिखा अल्हम्दुलिल्लाह, आगे तीन चार सत्र, अल्लाह तेरा शुक्र है कि सऊदी हुकूमत को यह तौफीक अदा की, आलम इस्लाम के नुमाइंदा हैं, मरकज हैं, तो हमारी ये चार पाँच सत्र। फिर इतनी बात पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया, अल्लाह की तारीफ और सलाह की, और यह कहा कि हमारी एक बड़ी मंजिल हल हो गई है कि सऊदी अरब में कादियानियों के दाखिले पर पाबंदी लग गई है। इस पर जनाब अय्यूब खान का ज़माना था, चट्टान का पर्चा जब्त हो गया, चट्टान का प्रेस जब्त हो गया, चट्टान का दफ्तर सील हो गया, आगा साहब गिरफ्तार। अभी की यहाँ पर तो दो या तीन सत्र हैं सर। सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया कि आपने बड़ी मेहरबानी की कि कादियानियों के दाखिले पर पाबंदी लगा दी है, का तकाजा था, आगा साहब गिरफ्तार हो गए, चट्टान प्रेस जब्त हो गया, चट्टान का पर्चा जब्त हो गया, डेकोरेशन मंसूख, ये वो कैफियत भी हमने भुगती हुई है। और सर दोस्त हमें डराते हैं कि ये वो अब होने वाला है, मेरे काम भुगत चुके हैं सब कुछ, हमें बढ़ रहा, हमने सब कुछ भुगता हुआ, इससे ज़्यादा बात सख्त माहौल भुगता हुआ है। उसमें फिर हमने एक मुहिम चलाई, अकबर अब्दुल क़य्यूम साहब रहमतुल्लाह अलैह, उस्ताद मोहतरम, वो हमारे कायद थे यहाँ, जो वो के उनके हम तालिबे इल्म भी थे, शागिर्द भी थे, कारकुन भी थे। तो एक हमने इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह की मोहर बनवाई, बस अलामत बन गई थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो वो नोट के अंदर होता ना सफ़ेद जगह, उतनी मोहर बनवाई नोटों पर लगा अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी अल्हम्दुलिल्लाह, ये तहरीक की माटो बन गई। इस पर स्टेट बैंक को ऐलान करना पड़ा कि जिस पर अल्हम्दुलिल्लाह की मोहर होगी वोट वो नोट कैंसिल हो। तहरीक का अपना अपना लाभ होता, दो तीन महीने हमारी मार्क आ रही रही, ये हुआ वो हुआ, लंबा किस्सा होता रहा। ये भी मैं उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह शरीक रहा कि उस मुहिम में मैं अपनी बात करूँ कि मैं फलां फलां मरहले पर इन मराहल पर यही, ये बात है 67-68 की। हम हज़रत मौलाना क़य्यूम साहब के कारकुन होते थे, वो ख़त्म नबूवत के आरार के अमीर थे, ख़त्म नबूवत के दफ्तर में मीटिंग होती थी और सारे काम हुआ करते थे, हम इश्तिहार भी लगाते थे, जलसों में भी जाते थे, नारे भी लगाते थे। इस दौरान एक वाक़या अर्ज़ करता हूँ,
यानी उस वक्त की संगीनी देखे और अकाबर की हिकमत अमली देखे। हमारे बड़ों ने बड़ी हिकमत अमली से सोच समझ के, यूं नहीं तो यूं सही, यूं नहीं तो यूं सही, ये नहीं कि यूं ही, अब तो ये ना यूं ही, यूं नहीं तो यूं कर लेते हैं, यूं नहीं तो यूं कर लेते हैं, वो रास्ता मुतबादल निकालते थे। शेरावाला बाग में जलसा था, सैयद सनात अहमद डीसी थे गुजरावाला के, जलसा था खत्म नबूवत का, मौलाना जलाल अली की तकरीर थी, मौजू ही खत्म नबूवत था। स्टेज पे आके बैठे, तकरीर से पहले ऑर्डर आ गया डीसी साहब का कि आप आमजियों के खिलाफ कोई बात नहीं करें। बगल तरी ऑर्डर आदियानियों के खिलाफ कोई बात नहीं करेंगे। मौलाना जलाल अली मौलाना जलाल अली तकरीर, लोग तो सुनने आए थे, यही बातें सुनने आए थे। खुतबा पढ़ा, हल्का सा खुतबा पढ़ा करते थे वो, सादा सा तरानों शरणों को ऐदा उदा, तीन चार चार घंटे लोगों को बांध के बिठाए रखते थे, ऐदा था उदा हो कोई तरानम कोई शेर, शेर तो पढ़ते ही नहीं थे, पढ़ते भी तो बड़ा गलत कर देते थे उसका, हजरत खासी की तरह सीधी सीधी सादा सादा बातें। और क्या मजाल जब मजमा चार घंटे भी हिल जाए उनके सामने से, मीठी मीठी ठंडी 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 बातें कर, खुतबा पढ़ा। अब उनका अंदाज ये था, उर्दू में शुरू करते थे, पाँच सात मिनट बाद पंजाबी पे आ जाते थे, ठेठ पंजाबी। मैं आया था, मैंने आज कुछ बातें सोच रखी थी, आपसे करनी थी। मैंने कहा गुजरावाला के भाइयों से चंद बातें करूँगा, वो डीसी साहब को ऑर्डर आ गया है कि मिर्जाइयों को कुछ नहीं कहना। तो हम तो भाई गैर सियासी लोग हैं, आप गैर सियासी है, आप हम कानून की खिलाफवर्जी तो करते नहीं हैं, ये हमारे माई बाप हैं, हमारे हुक्मरान हैं, इनके हुक्म की खिलाफवर्जी नहीं कर सकते। तो मैंने अब ऑर्डर आया है, मैं क्या करूँ, मैंने तो ये बात भी करनी थी, ये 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 भी करनी थी, मैं सोच के आया था, ये बात भी कहनी थी, ये भी कहनी थी, ये भी कहनी थी, पाँच सात बातें आप नहीं कहते, आप नहीं कहते, माई बाबा साढ़े अली हुकूमत किसी साहब ऑर्डर है नहीं कहते, आप आज मेरा शरीफ से तकलीफ करा। लेकिन ये मैंने ये भी कहना था, ये भी कहना था, ये भी कहना था, ये भी सोच कर आया था, दस बारह मिनट में सारी बातें कह के नहीं कर दे ऑर्डर नहीं कर दे। आप आज मेराज शरीफ से तकरीर, फिर मेराज शरीफ पे तकरीर की, मेराज ने वो रजब का महीना था, बस अब काफी था तो मुतकल्लम, मैं कहता हूँ पंजाबी जुबान में इतना बड़ा मुतकल्लम तारीख ने पैदा नहीं किया हो, तारीख ने पैदा नहीं किया हो, मुतकल्लम था वो जिसको मुतकल्लम कहते हैं। ये हमारा उस दौर की, ये तालिबे इल्म के दौर की बातें कर रहा हूँ सारी, ये सारी बातें तालिबे इल्म के दौर की कर रहा हूँ, हिदायतुल्लाह से लेकर दौरे के साल तक पढ़ते भी थे और पढ़ते थे अल्हम्दुलिल्लाह, और यह हरकत भी करते थे पढ़ते भी थे अल्हम्दुलिल्लाह। आज आज अब पुराने साहब से पूछता हूँ क्या हाल है, यार तुझे तो भी पढ़ते सो एक दिन वाले साहब से मैंने पूछा, मैं डांटा करते थे करते मैं कह मैंने बेतकल भी से मैं थोड़ी जी बेतकल भी कर लिया कर रहा, मैं कह फोन सुनाओ की हाल है थोड़े से कर रहा, कहने खतिया तुम चंगे सा इबारत पढ़ लेंगे सो हूँ तो इबारत भी आप पढ़नी पैनी है, कौन सुनाओ की हाल है थोड़े शिकर का। ये अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते भी थे और ये सारी कार्रवाइयाँ भी करते थे। ये तालिबे के दौर की बात, तालिबे के दौर में ही मैं खत्म नबूवत तहरीक में अपना जो जिक्र कर रहा हूँ, दौरे वाले साल मैं जामे मस्जिद में आ गया था, हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब रहमतुल्लाह अलैह हज़रत वाले साहब के उस्ताद थे, उनकी औलाद नहीं थी, कोई पीछे वाली वारस नहीं था, तो वो अक्सर तबलीगी जमात के साथ चिल्ले पर
चार महीने बचा लेते, पीछे जुम्मा पढ़ाने वाला मसला बड़ा गड़बड़ हो गया था। छः महीने के चार महीने का चले गए तो फिर जुम्मा किसने पढ़ाना है, किसने पढ़ाना है, कभी कोई पढ़ाता, लोग परेशान हो गए। तो इत्तेफाक से एक जुम्मे के लिए मुझे कहा गया, मैंने पढ़ा दिया, लोग खुश हो गए, यार मतलब ठीक है घर का बंदा। वो लोगों ने मौलाना सका को उसी को बुला लें, वो रहता भी है ये शहर में, उस दिनों में पढ़ता। मैं उससे पहले खतीब था, मैंने 2 साल खिताबत की है रावली में, सेठी कॉलोनी है ना, गुजरते हुए बोर्ड नगर से गुजरा होगा, सेठी कत्ता फैक्ट्री थी उसकी कॉलोनी थी, उसकी मस्जिद में 2 साल खिताबत की है। मैं हजमौला गुलवाह साहब ने वाले साहब से कहा, वाले साहब मुझे फरमाया, मैं आ गया जब मस्जिद में, दौरे वाले साल तकरीबन मैं बल्कि शायद मकुफला के साल में आ गया था, क्या वो साल इलेक्शन का था 69 का, इलेक्शन में माना गुलवाह साहब खड़े थे, हम इलेक्शन कंपेन भी करते थे, सब कुछ करते थे। और अल्हम्दुलिल्लाह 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 ये तहरीकी शौक, लिखने पढ़ने का शौक और नज्म का शौक, ये मेरा शुरू से है। जमाती मामलात, दफ्तर, लिखना पढ़ना, खबरें, जलसों को ऑर्गेनाइज करना, ड्यूटियाँ, ये तकरीबन उस दौर से ही मेरे खाते में। जहाँ मसल में मेरा कमरा था वही दफ्तर होता था, तो सन 74 में मुझे यहाँ खतीब हुए, तकरीबन 4 साल हो गए। कादियानियों के ख़िलाफ़ 74 की तहरीक जब चली है, 74 की तहरीक, तो जामा मस्जिद हमारा तकरीबन 125 साल से शहर का मजहबी मरकज़ भी है जी, मजहबी मरकज़ भी है, सियासी मरकज़ भी है, समाजी मरकज। शहर में कोई तहरीक हो, ताजरों की हो, मरकज़ हम होते हैं। और हमारी रिवायत चली आ रही है नस्लन बाद नस्लन कि हम बुलाते हैं सबको और सब आते हैं, जो बंदी, बरेलवी, अलेजी, शिया, जमात इस्लामी, ताजर, वकील, हमेशा। मैं 50 साल तो मुझे हो गए, जब भी कोई ज़रूरत पे ये बुलाया है सब आए हैं। और ये मुश्किल तो वो जो हंगामे शुरू हुए मुल्क में 74 में, कादियानियों ने मुल्तान नेशनल मेडिकल कॉलेज के तलबा स्टूडेंट को मारा था रेलवे स्टेशन पर, उसके ख़िलाफ़ मुल्क में हंगामे शुरू हुए, तो हमारे यहाँ मीटिंग हुई, हजमौला गुलवाह साहब ने मीटिंग बुलाई, सारे मकातब फिक्र के उलमा आए, हमने जुलूस बहुत बड़ा जुलूस भी निकाला, उसमें मजलिस अमल बनी, कुल जमाती मजलिस अमल तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत। ये मौलाना अबू दाऊद मोहम्मद सारागवी जो अभी जो फौत हुए हैं, रेलवी मकतब फिक्र के बड़े आलिम थे, ये सदर अलअज़ीज़ बुजुर्ग थे हकीम अब्दुर्रहमान साहब, बहुत बड़ा मुजाहिद आदमी था, वो सेक्रेटरी जनरल और मैं रबता सेक्रेटरी, ये मेरी अमली तौर पर जिम्मेदारी पहली थी, कुल जमाती मजलिस अमल तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत, बल्कि यह बात भी शहर की बनी, शहर का मैं सेक्रेटरी जनरल था, ये मेरा बाकायदा इसमें तहरीक में। फिर हमने तहरीक चलाई और उसमें बहुत बड़ा जुलूस निकाला और लंबी कहानियाँ हैं। ये उस दौर में सन 74 की तहरीक ख़त्म नबूवत में मुजलसे भी होते थे, जुलूस भी, इसमें एक बात कह के फिर समेटता हूँ। हमारे डीसी साहब से सैयद सरफराज शाह साहब, हुआ यूँ कुछ, हमने बड़ा जुलूस निकाला ना, मौलाना सारिक साहब थे कि मुद्रमान में हम ज़्यादत करने वाले थे, जुलूस जाके ख़त्म हो गया और वहाँ जो आपस में जो लड़ाई शुरू हुई तो शाम तक 19 कादियानी कत्ल हो गए, उजरा वाले वालों ने तबाही हुई थी। BBC भाई साहब जर्मनी चीख पुकार दुनिया में शुरू हो गई, गुजरा वाला कतलगा बन गया है, ये हो गया है, वो हो गया है। दूसरे दिन 4-5 और हो गए, फौज नई नई छावनी बनी थी, कर्नल साहब से कर्नल का देनी थे, वो आके बैठ गया DC के पास, चार्ज मुझे दो गए। इस फजा में कादियानी कर्नल को चार्ज देने का मतलब क्या था, उसने फैसला कर लिया कि कर्फ्यू माशाल्लाह। DC साहब ने हमें पैगाम भिजवाया कि यार संभालो वरना मसला ख़राब हो जाए,
हमने आपस में मशवरा किया कि यार ब्रेक लगानी चाहिए, शहर कादियानियों के कर्नल के हवाले हो गया तो जो होगा फिर सबको पता क्या होगा। हमने मीटिंग, राणा इकबाल अहमद साहब हमारे सूबाई वजीर होते थे, पीपल पार्टी का दौर था, हमने आपस में गेटमेट कर ली कि ठीक है सुबह उनको कमेटी बुलाओ, कर्नल साहब भी आ गए, सब आ गए, ओ सारे जिले की इंतजामिया इकट्ठी है। तो हमने कहा यार हमें दो दिन और दें, अगर हम दो दिन में कंट्रोल ना कर सके फिर आपकी मर्जी। अकीम अब्दुलरहमान साहब ने हमारी तरफ से कि दो दिन हमें और दें, अगर दो दिन में ना कर सके तो फिर जो मर्जी करें। हमने आपको लगे यार कंट्रोल करना है, फिर वाकई कंट्रोल करना है, अलहमदिल्ला हमने कर लिया। जो लतीफे की बात है वो ये है, सरफराज शाह साहब डी सी थे, मैंने जो जलसे शुरू हुआ तो मैंने डी सी को वो बावजूद चढ़ा के ये मिर्जाई है ये है वो, जो सियासी जुबान में कहा जा सकता था मैंने जरा तीन चार जलसों में रगड़ा दिया डी सी को, ऐसा है ऐसा है ऐसा है ये सारी बदमाशी। तीसरे दिन मजिस्ट्रेट एक आया, कहता मौली साहब पूछा मेरा कसूर, मैनू कहला क्यों कटी आंदे हो, मेरा कोई कसूर बताएं। इस बात समझ आ रही थी यार, मैं उसका काम उसका कोई किरदार नहीं था, लेकिन मैंने जो पाँव रखा ना जमीन पैरों से पार पाया मौजू चढ़ा के पांचवें गेयर पे, तीन चार तकरीरें जो मैंने की ना शहर के मुख्तलिफ चौकों में, मुझे स्टेट आया कह रहे जी वो शाह साहब पूछ रहे मेरा कसूर जनाब। मैंने उसको कहा शाह साहब को कहो कि मैं आमदन गालियां दे रहा हूँ, मेरी गालियां उसे बचा रही हैं, अगर मैं ये गालियां ना दूँ, गालियों से मुराद ये पंजाबी गालियां नहीं सियासी गालियां, अगर मैं गालियां ना दूँ तो ये 19 कत्ल उसके खाते में जाते हैं, मैं जानबूझ के गालियां दे रहा हूँ इसको बचाने के लिए, ये हमारे क्या कर रहा समझा जाए, तो हमारा साथी पता मुझे। मैंने कहा मैं इसको आमदन गालियां दे रहा हूँ, ये सब कुछ मैं जानबूझ के कर रहा हूँ कि सारे कत्ल उसके खाते में जाते हैं, मैं इसलिए पब्लिक जलसे में इसको सब कुछ कह रहा हूँ ताकि हमारे खाते का ना समझा जाए। और दूसरे दिन फिर करो जिन्हें मर्जी कटो जिन्हें मर्जी कटो कटो जोर कटो, ये बसाओ कर ये भी करना पड़ता। तो ये मैंने सन 73 तक आया हूँ, बाकी बातें फिर सही इंशाअल्लाह اللهم صل على سيدنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد